चांदिली डुंगुरी को पशिला 13 टिकिया हाथीपल लोके भयभीत। हीराकू जलभंडार राइट डाइक अंचल 0 पॉइंट अंचल एक 13 टिकिया हाथीपल चली आसी सूचना मिली। हाथीपल कट्टापाली निकटर जातीय राजपथ पार होई एही अंचल को आसीथिबा वन विभाग पक्षरु सूचना मिली। वर्तमान एही हाथीपल बुर्ला सहर निकट में चांदिली डुंगुरी रे लुचिथिबा जଣା पड़िछि। साधारण लोकों को 0 पॉइंट अंचल को जीवाकू वन विभाग पक्षरु बारण करा जायछि। एही हाथी मानक मध्य रे 7टी माई हाथी 2टी दंता हाथी और 4टी छुआ हाथी थिबा वन विभाग पक्षरु सूचना मिली। बुर्ला स्नेहिल पटनायक रिपोर्ट SBN न्यूज।